आप बस अब देखो आ आ आ आ टेलबोन का दर्द कैसा है? अभी महसूस है। घुटने का दर्द, घुटने का दर्द अभी महसूस। टेलबोन का दर्द पसंद है सही। नहीं, सियाटिका का दर्द सियाटिका होता नहीं नहीं दिख रहा। मारा था, कभी उंगली पे मारा था, कभी वो मारा था। हाँ, वो उंगली पे जो गर्दन से था, अब हाथ में आ रहा दर्द। नहीं अभी तो नहीं। तो मल्टीपल था आपको टेल शॉर्ट के ऐसा यहाँ पे महसूस हो रहा। अब नहीं हो रहा। अब नहीं।